हेलो दोस्तों, पूरब खमकर द टेक्निकल में आप सभी लोगों का स्वागत है। हेलो दोस्तों, यह है सैमसंग की वॉशिंग मशीन, टॉप लोड वॉशिंग मशीन। और आज की वीडियो में हम देखेंगे कि मशीन कपड़े सुखाते समय आवाज़ क्यों करती है। ये मशीन में प्रॉब्लम आ रहा था कि इसमें कपड़े सुखाते समय आवाज़ आ रहा था। तो ये आवाज़ क्यों आता है, कैसे आता है और इसका क्या रीज़न होता है, उसका क्या सोल्यूशन है, ये सब कुछ हम देखेंगे इस वीडियो में। तो देखिए, हमने चेकिंग करने के लिए कपड़े डाले हुए, यहाँ से पावर ऑन करते हैं। अभी हमें स्पिन लगाना है, सिर्फ ओनली स्पिन। तो ये स्पिन वाला बटन है, इसको 5 सेकंड हम दबा के रखेंगे, जो कपड़े सुखाने के लिए होता है। और फिर हम यहाँ पर स्टार्ट कर देंगे, यहाँ से स्टार्ट कर देंगे। ये 15 मिनट पे लगा हुआ है जो पावर, इसको 5 सेकंड दबा के रखिए और इसको स्टार्ट कीजिए। तो 15 मिनट का प्रोग्राम लगा है सिर्फ ड्राई करने के लिए कपड़े। तो हमें पता चलेगा कि इसमें आवाज़ आ रहा है नहीं आ रहा है, और आवाज़ आ रहा है तो क्यों आ रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ से ड्रम घूम रहा है अंदर, और 15 मिनट से 12 मिनट पर टाइम आ चुका है, मतलब 3 मिनट हो चुके हैं। पहला रीज़न तो होता है कि मशीन अनबैलेंस होती है कपड़े सुखाते समय, ये कॉमन प्रॉब्लम है। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं मशीन डांस कर रही है, तो इस तरह से मशीन हिलती है। तो ये कॉमन प्रॉब्लम है, हर जगह होता है। कस्टमर मशीन को हिला देते हैं इधर उधर। हमारा जो मेन प्रॉब्लम था, ये जो आप आवाज़ सुन रहे हो, ये आवाज़ कहाँ से आ रही है, और इसी की वजह से कस्टमर परेशान था। तो आप देख रहे हैं मोटर घूम रही है, उसके नीचे एक मेटल है, मेटल क्लिप है, वो हिल रहा है काफ़ी ज़ोर ज़ोर से। आप देख सकते हो ये वाला। तो ये मोटर से टच हो रहा है बार बार घूमते समय, तो इसकी वजह से ये आवाज़ आ रही थी। तो अभी चलिए देखिए, पहले तो चोर पकड़ा गया, चोरी पकड़ी गई, और अभी सज़ा देने का काम करते हैं। तो ये वाला मोटर के नीचे जो भी, ये एक्चुअल होता क्या है, ये मोटर की कैप होती है जो कंपनी ट्रांसपोर्टिंग के समय हमें लगा कर देती है। ये हमेशा लगा हुआ रहता है, लेकिन कभी कभी इसका स्क्रू है ये डैमेज हो जाता है। चलिए इसको बंद कर देते हैं। अभी पावर ऑफ कर देंगे, नल बंद कर देंगे, क्योंकि हमें सारे सिस्टम यहाँ से खोलना पड़ेगा। ये इनलेट वॉल वाला पाइप होता है, इसे निकाल लीजिए। और वायर है, वायर को भी निकाल लीजिए। ये आउटलेट वाला पाइप है, इसे भी निकाल लीजिए। और मशीन को नीचे स्लिप कर दीजिए। अब ये यहाँ पर एक कवर लगा हुआ है, स्क्रू खोल दीजिए, और ये कवर आपको बाहर निकाल लेना पड़ेगा, क्योंकि हमें अंदर वाला मेटल निकालना है। ये देखिए, ये आप देख सकते हो, ये लूज हो चुका है, यहाँ से टूट चुका है। जो स्क्रू लगा हुआ था, ये वाला स्क्रू, यहाँ से ये मेटल क्लिप टूट चुकी है। एक साइड में लगा हुआ है और एक साइड से टूट जाने के कारण ये आवाज़ कर रहा था, जो मोटर पे बार बार टच हो रहा था। तो ये रीज़न था इस मशीन में। ऐसा नहीं कि ये एक ही रीज़न होता है, मशीन में कई रीज़न होते हैं आवाज़ आने के, तो वो आपको मैं इसी वीडियो में बताता हूँ। तो चलिए, अभी ये तो डैमेज हो चुका है, फिर इसको यहाँ पर रखने से भी कोई फ़ायदा नहीं, तो हम दूसरा स्क्रू भी निकाल लेते हैं और इसे बाहर निकाल लेंगे। तो इसके लिए आपको 10-11 का पाहना लगेगा ये नट खोलने के लिए। तो चलिए पहले हम इसको खोल लेते हैं। आराम से कीजिए, क्योंकि यहाँ सारे मेटल की चीज़ें, पाना अगर आपके हाथ से स्लिप हो जाता है तो शायद आपको लग भी सकता है। तो सेफ्टी के साथ काम कीजिए, ये सबसे बेटर होता है। आराम से कीजिए, कोई जल्दी नहीं है। नट निकालने के बाद में ये देखिए, हमने इसको बाहर निकाल लिया है, लेकिन ये दोनों नट आपको वहीं पे लगा देना होते हैं वापस से। यहाँ देख सकते हैं आप, एक साइड उसकी टूट चुकी है और दूसरी साइड सेफ है। तो हमें ये निकालना पड़ा, क्योंकि टूटी हुई साइड हम वापस नहीं लगा पाते। तो जब भी अगर ये डैमेज होता है तो उसको बाहर निकाल के रखिए, उसका एक ही सोल्यूशन होता है, बाकी इसका कोई और सोल्यूशन नहीं है, उसको आप वापस नहीं लगा सकते। ये वाला मेटल है, ये टूट चुका था, तो इसके वजह से ही मशीन आवाज़ कर रही थी। ये विदाउट बेल्ट वाली मोटर होती है, और उसी के नीचे ये कवर लगा हुआ रहता है मेटल वाला।
अब हम वापस इसको लगा देंगे, जो सीट कवर आता था रेड मैट वाला। और भी आवाज़ आने के रीज़न होते हैं, ये जो टब है ये डैमेज होता है, मतलब फटा हुआ रहता है, इसके वजह से आवाज़ आता है। या ये मोटर है, मोटर में एक मैग्नेट लगा हुआ रहता है, वो मैग्नेट निकलने की वजह से भी आवाज़ आता है। या आप नीचे परसेलेटर देख रहे हैं, ये रोलर नीचे टूटने के कारण, ओवरलोड से टूट जाते हैं, टूटने के कारण भी आवाज़ आता है। या ये परसेलेटर के अंदर कॉइन वगैरह 1 रुपये 10 रुपये का कॉइन अटकने की वजह से भी आवाज़ आता है। या फिर ये जो ड्रम है, ड्रम का जो गैप यहाँ जोड़ा हुआ है, ये गैप निकलने की वजह से भी आवाज़ आता है। तो ये सारे आवाज़ आने की रीज़न मैंने आपको बताए, और इसके अलावा कोई रीज़न नहीं होता है आवाज़ आने का। अनबैलेंस है, गैप निकलना, कॉइन अटकना, परसेलेटर टूटना या फिर रोलर टूटना, ये सारे उसके रीज़न होते हैं। चलिए अभी देख लेते, चेक कर दे वापस आवाज़ आ रहा है नहीं आ रहा है। 100% आवाज़ तो नहीं आएगा, क्योंकि जो इससे आवाज़ आ रहा था वो हमने निकाल के फेंक दिया। फिर से हम उसे 5 सेकंड दबाकर स्टार्ट कर देंगे। स्टार्ट करने के बाद आप देख सकते हो फिर से मशीन चालू हो गई है और उसी तरह से टब घूम रहा है। यहाँ आप देख सकते हो जैसे पहले टब घूम रहा था। हम डोर ओपन करके नहीं बता सकते क्योंकि ये मशीन रुक जाएगी। तो ये आवाज़ तो अभी बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। जैसा कि आपने देखा जो प्रॉब्लम आ रहा था और उसका क्या सॉल्यूशन था। नॉर्मल सा प्रॉब्लम था, लेकिन इसके लिए कभी पैसे देना पड़ते हैं टेक्नीशियन को। तो हो सकता है आप घर के घर ये प्रॉब्लम सॉल्व करें, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा ये सेफ्टी के साथ कीजिए। काफ़ी रिस्क भी होती है, उन लोगों को एक्सपीरियंस होता है इस काम का, टेक्नीशियन लोगों को। तो अगर आपसे नहीं बनता है तो आप पेमेंट देकर ही ये काम करवाइए। वैसे घर पर आप आराम से कर सकते हैं ये काम। एक नट ही खोलना होता है सिर्फ, पाना आपके घर पे होता ही है, एक नट खोल दीजिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। इतने पैसे देने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसी टॉपिक पर मैंने और भी 2 वीडियो बनाई हुई है, वो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो आपको कौन से टॉपिक पर चाहिए कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।